वाह यार, ये कितने टेस्टी स्ट्रॉ है। 1 2 3 4 10 है। टॉमी, मैं मार्केट जा रही हूँ, मैं आऊंगी तो मैं खाऊंगी, तुम मेरा एक भी मत खाना। अगर तुमने खा लिया ना, अब समझ जाओ। अरे नहीं नहीं मम्मी, आप तो जानती हैं मैंने कभी चोरी नहीं की। बोलने को तो कोई कुछ भी बोल देता है, लेकिन मैं अपने भूख को नहीं ना मार सकता हूँ। चलो चुरा के खा लिया जाए, मम्मी आएंगे तो देखा जाएगा। अबे यार, ये तो खत्म हो गया। कोई बात नहीं, अब देखो हम डॉग्स कितने चालाक होते हैं। ये तो बन गया। अब मम्मी के आने का टाइम भी हो गया, जल्दी से रख देता हूँ। चलो अब मैं अपने बाकी बचे हुए स्ट्रॉ को खा लेती हूँ, वरना टामी का कोई भरोसा नहीं। अरे इसका टेस्ट तो बड़ा ही अलग आ रहा है, लेकिन कोई नहीं, फिर भी अच्छा तो है ये। देखा दोस्तों, मेरा कमाल। जल्दी से वीडियो को लाइक करो।